हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अपने आईफोन में म्यूजिक सुनते हो ना, वॉल्यूम आप 100 कर देते हो फिर भी आपको म्यूजिक साउंड का आवाज़ स्लो आता है। तो फ्रेंड्स, आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। तो आपको करना क्या है, तो आपको अपनी आईफोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको म्यूजिक वाले ऐप पे क्लिक कर देना है, एप्लीकेशन पे, इसमें म्यूजिक वाले पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, म्यूजिक वाले एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको इस पे इधर EQ लिख रहा है, EQ, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको लेट नाइट पे सिलेक्ट कर लेना है। लेट नाइट पे सिलेक्ट करने के बाद आपको आना है बैक। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो सुन के देखना, आपका वैल्यू थोड़ा बढ़ चुका होगा। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।